तो ये गाइस, तो आज हम करने वाले हैं डगड़ी गर्ल चैलेंज, मतलब ओनली चैलेंज। चलिए शुरू कर दे रहे हैं। तो गाइस शुरू कर दे चैलेंज को। तो गाइस सबसे पहले मैं पिस्तौल में ये वाली ले लूँगा 500। गाइस मेरा मोबाइल सैमसंग का, सॉरी फॉर दिस हैंग हो रहा है। मैं अपने वीवो से नहीं कर पाऊँगा। कर लो भाई, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो भाई। मैं रो दूंगा उनमें भाई। ऐसा कौन बोलता है मैं रो दूंगा? का मजा तो बस आप भी मजे ले लिए पर, लेकिन यार बस गंदा गेम प्ले आएगा मेरा तो चलेगा ना भाई। आप क्योंकि भाई मैं 2 GB के रैम में खेल रहा हूँ 7 MB का गेम। और फिर मैं चली गई थी इंडोर पैंट चेंज करने मुस्कान की। पैंट चेंज करने आई थी, मुझे आईडी बनाई मैंने मुस्कान में खड़ी वो भाई की आईडी बनाई तो मेरी आईडी। गाइस मैं मैक तो यूज नहीं कर सकता। फिर मैं अब बीच में जो मेरे पास मोबाइल है ना भाई, तो भाई बताओ अपने पार्टनर को कैसे हम दे देंगे मैक्स 7। तो ये बहुत दादा, ये वाले टॉमटम जोड़ा मैंने भी दिया तो आज बंदे पे रश कर देता हूँ मैं। पागल कैसे को पार्टनर को देना पड़ेगा। जब 5 मिनट
First blood. या बचा लो, मर जाऊंगा। तो गाइस मेरी सबसे अरे भाई बॉल लगा दे भाई, इसको लाइक देंगे और सामने वाले एनिमी को रिपोर्ट यार। मैच 7 जाती है मेरे से डेजर्ट के सामने भाई, मैच 7 को लात नेट डाल दे मेरी बंदी, नेट डाल दे नेट। हेलो प्लीज नेट डाल दो। देख रहे हो डेजर्ट 3 किलो बॉल है, 1 मेल है और 3000 रुपये में जल्दी पैसे खत्म हो जाते हैं। 30,900 डेजर्ट और मिनट मिला के 1000, इसको मिला के 1000। हाँ यार 2100। तो गाइस चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब बोलता हूँ। तो गाइस ये देखो, देख लो ये ऐसी शख्स जो इतनी भाई ये हैंग कर जाता है मोबाइल में, नहीं जाता। और भाई ये सब गने मुझे नहीं यूज करनी। भाई बॉल लेने दो। हाँ मैं दूसरे पार्टनर को दे दूंगा। तो गाइस अब ये लास्ट राउंड है, करने भाई अब चाहे अभी आना पड़ा भाई मेरे पास तो अगली वीडियो में आने वाली है और चले तो गाइस ये
ना बस यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे बंदे किताब किताबें भी है। तो गाइस यहाँ पे चैलेंज। तब तक के लिए गाइस बाय बाय।